साथ शेयर करूँगा। मेरे पास है लैपटॉप 5559 मॉडल का इंस्पायरॉन। इसमें रैम कैसे अपग्रेड करते हैं और हार्ड कैसे अपग्रेड करते हैं और सर्विस वगैरह कैसे करते हैं, ये तरीका आपके साथ मैं शेयर करूँगा। सबसे पहले ये बैटरी निकाल ली। बैटरी के नीचे वाले हिस्से में 2 पेच होंगे। ये सीडी रोम का पेच, डीवीडी रोम जिसे कहते हैं, डीवीडी रोम। ये 3 पेच डीवीडी रोम के नीचे हैं। ओपनर की मदद से कीबोर्ड उतार लिया। कीबोर्ड के नीचे ये एक ये पेज, 2 कीबोर्ड के नीचे वाले हिस्से में 5 पेज ये खोल लेने आपने। और ये सीडी रोम का जैक ये उतार लेना। इसके बाद इसे आराम से खोल लेना इस तरह। इसकी बैक उतर गई। ये रैम है और एक स्पेस अभी फ्री है रैम की। ये प्रोसेसर है, ये फ़ैन है इसका, ये वाईफाई कार्ड है, ये VGA LED, ये पावर स्विच बटन, ये हार्ड है HDD इसमें अभी लगी हुई। हार्ड उतारने के लिए ये 4 पेज हार्ड के। अगर आपने सर्विस वगैरह करनी है, सर्विस का भी यही तरीकाकार है। ये 4 पेज खोलेंगे, पेस्ट नहीं लगाएंगे, फ़ैन साफ़ करेंगे, मदरबोर्ड साफ़ करेंगे। ये हार्ड का जैक है, ये उतार लिया। ये आपके सामने ये हार्ड उतर की इसकी। इस हार्ड में मसला था, इसकी स्पीड स्लो थी, हेल्थ बहुत कम थी। इसमें अब मैं ये एक नई हार्ड 500 GB ये फिट करूँगा। अच्छा, तो अब ये हार्ड मैंने फिट कर दिया ऊपर। हार्ड फिट करने के बाद ये पकड़ूँगा मैं इसका बैक टॉप, ये वाला इसका जैक आराम से ऊपर रख के इसे दबा दूँगा।
ड्यूटी जैक, कीबोर्ड जैक, ये एक और पेज है, सीडी रोम का पेज, अब ऑन करके चेक करूँगा क्या हमारी 500 GB इंस्टॉल हो गई है अंदर। चेक करने का तरीका F2 बायो सेटअप, प्रोसेसर है, ये नीचे 500 GB जो हमने जो लगाई है साटा इंस्टॉल हो चुकी है। यही तरीकाकार है सर्विस वगैरह का, रैम अपग्रेड करने का और जो है इसमें हार्ड अपग्रेड करने का।